गाइस गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। और फिलहाल अपन सब ठीक है और आप भी ठीक होने चाहिए। और टाइम हो गया है 10:30 बज गए हैं। कल भैया ने कॉल की थी कि 10 बजे आ जाना, वैगो सही हो रही है तो देख लेना कि ठीक ठाक हुई है, ठीक है या नहीं। तो अभी तक हम नहीं जा पाए, अभी तक स्टडी कर रहे थे, झूठ नहीं बोल रहे तो फिलहाल अब होते जल्दी से कपड़े पहनते हैं और फिर चलते हैं। और भाई धूप का तो नेक्स्ट लेवल है, इतनी धूप में कैसे जाएंगे। फिर दिन ब दिन धूप बढ़ती जा रही और 2 बजे हॉस्पिटल से आते ना बहुत तगड़ी धूप लगती है। तो फिलहाल क्यों लेट कर रहे हैं, चलते हैं। 2 मिनट में तैयार हो गया शर्ट पहनी, पैंट पहने, ना मुंह धुला ना बाल खड़ी। घड़ी भी स्विच ऑफ है, खुल गई। अभी जब मैं गया था तो देखा आप लोगों ने कि वो ऊपर टंगी हुई थी, ऊपर इतनी ऊपर भाई, पूरी उठा के खड़ी करती। तो फिलहाल वो आगे का पूरा पोर्शन खुल गया था, वो नया डल जाएगा। बस ये टूट फूट गया था। और अब आज तो मिलेगी नहीं, कल मिलेगी, क्योंकि कल उनका ऑफिस बंद था। तो आज काम करेंगे, कल काम करेंगे, कल आफ्टरनून के बाद मिलेगी। तो अब देखते हैं। बट वैसे बहुत एक्साइटमेंट से गया था कि मिल जाए मिल जाए मिल जाए, बट नहीं मिली। लास्ट 1 महीने से मतलब हमारे यहाँ प्रॉपर बिजली नहीं आ रही है, क्योंकि अगर समर चला तो फ्रिज नहीं चलेगा, फ्रिज चला समर नहीं चलेगा, एक ही चीज़ चलती है। अब तो कूलर वगैरह भी चलेंगे। तो फिलहाल आज जा रहे हैं कंप्लेंट करने। आज मैं घर पे भी हूँ, आज तो यार बंद होगा यार, आज संडे है तो आज ऑफिस बंद होगा। मेन वाला से पावर हाउस बंद होगा, जो हमारे एरिया का पड़ता है वो तो खुला ही होगा। इसे रखते हैं, ये बहुत ज़रूरी है। धूप में जाने का कहीं मन नहीं होता। भैया की ये बाइक आई है न्यू भाई, इतने दिन बाद, काफ़ी वेट करने के बाद। तो आज हम इसी पे जाएंगे। चलो पहले भैया 2 बार आ चुके थे कंप्लेंट दर्ज कराने, बट अभी तक नहीं हुआ। अब की बार हुआ है, अब की बार उन्होंने रिटर्न में ले लिया है। तो फिलहाल अब भाई नई बाइक की बात ही अलग होती है भैया। जब नई बाइक होती है ना भाई, जो फीलिंग्स आती है चलाने में भाई, बहुत तगड़ी। हाँ मार ना दे भाई। और जब इस पर स्क्रैच आती ना, हलक में जाने तक जाती है। ये तो चलो भाई, हम अपनी लेके आए थे ना, HF डीलर, अरे अपनी HF डीलर लेके आए थे ना, तब भी देखते थे भाई, बाहर नहीं गाड़ी करते थे, कौन क्या मार दे। कंप्लेंट दे आए हम, अब देखते हैं। अब कंप्लेंट ज़रूरी था इसलिए देना, क्योंकि अब चलेंगे कूलर। और अगर कूलर चलेंगे तो घर में कुछ भी नहीं चलेगा। इसीलिए आज बबलू भैया और मैं गया था मज़े से बुलेट पे खान। तो फिलहाल लगी है भूख, टाइम भी हो गया लंच करने का। आज हम खाएंगे 1 बजे और आज हम सोएंगे दोपहर में, इतने महीनों बाद 1-1:30 बजे सोएंगे। आज मैं खाऊंगा सिर्फ चावल, ये तो नमक है। आज मैं खाऊंगा सिर्फ चावल ही चावल। आज मैं खाऊंगा सिर्फ चावल ही चावल, क्योंकि आज रोटी नहीं खाऊंगा। स्पेशली मैंने बनवाए थे आलू विद चावल। फिर मिलते हैं आपको शाम को। आज मैं खाऊंगा सिर्फ चावल, ये तो नमक है। आज मैं खाऊंगा सिर्फ चावल ही चावल। आज मैं खाऊंगा सिर्फ चावल ही चावल, क्योंकि आज रोटी नहीं खाऊंगा। स्पेशली मैंने बनवाए थे आलू विद चावल। फिर मिलते हैं आपको शाम को। फाइनली आज मैं अपने हेयर कट भी ले आया हूँ। अब लग रहे हैं छोटे छोटे बाल, कितना छोटे छोटे लग रहे। कब से गया हूँ मार्केट, कितने बजे से भाई, नहीं 5:30 बजे से। अब आ पाया हूँ। टाइम कितना हो गया, 9 बज गए हैं पूरे। तो फिलहाल करते हैं डिनर और आज का ब्लॉग करते हैं एंड। एडिटिंग अभी तक मैंने कर नहीं पाई, करते हैं ब्लॉग को एंड। मिलते हैं फिर नेक्स्ट ब्लॉग में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड हिट द लाइक बटन। तब तक के लिए बाय।